दोस्तों, अगर आपका बच्चा दांत किटकिटा रहा है, दांत घिस रहा है और पेट के बल सो जा रहा है, तो नाक से कुछ इरिटेशन हो रहा है, नाक को कंधा से आपके कंधा से रगड़ रहा है, तो उस कंडीशन में अगर आप उसको सीना थर्टी दे रहे हैं 4 बूंद 3 बार, या छोटा बच्चा है तो डिस्टिल वाटर में मिला के 5-5 बूंद 3 बार दे रहे हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और सीना में एक और देखा जाता है कि उसको डेंटेशन डेंटेशन के टाइम में कोई दिक्कत हो रहा है, उस कंडीशन में बहुत अच्छा काम करता है।